अगर आपके भी मोबाइल में इनकमिंग कॉल आने पर रिंग नहीं बज रहा है तो आप इस कॉल को सेटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले मेनू में जाएं, उसके बाद सेटिंग सेलेक्ट करें, उसके बाद देखिए इसका मैंने ये कर दिया फिर भी रिंगटोन नहीं बजता है, इसलिए आपको सेटिंग में जाना है। उसके बाद कॉल सेटिंग में जाना है, उसके बाद नो स्क्रीनिंग में जाना है। उसके बाद यहाँ जितना भी नंबर होगा सबको डिलीट कर देना है। उसके बाद आपका फिर से रिंगटोन बजने लगेगा। धन्यवाद।